नमस्कार, मैं यूनिवर्सिटी के चौधरी आयुर्वेदिक हेल्थ के मसला में हम बात करें ओके लैब की प्रोडक्ट के बारे में जानते हैं। प्रोडक्ट में दमदार रिजल्ट 100% रिजल्ट 101% रिजल्ट। तो हम आए हैं गुजरात सूरत में। तो सर जी आपका क्या नाम जी? मुन्ना चौहान। मुन्ना चौहान जी, आपको क्या दिक्कत थी जी? खांसी का। कितने साल से थी आपकी? 4 साल। 4 साल से दिक्कत थी इनको। तो कितने दिन से हुआ जी आपका? 3 महीने में सेवानंद तुलसी दिया, कपाइटर दिया, गर्म पानी में दिया, गर्म पानी में लिया और के रिजल्ट सही हुआ। रिजल्ट हुआ। किन्होंने दिया था आपको? सोनी सर ने दिया। सोनी सर जी ने दिया था इनको प्रोडक्ट, बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। ओके ओके।